तो लॉन्डो आज जा रहे हैं हम एग्जॉस्ट फिट कराने बाइक में अपनी। तो आज अपनी धरनों में लगने जा रहा है एग्जॉस्ट, वो भी एक्रोफोबिक का। तो देखते हैं कैसा एग्जॉस्ट बनता है। आपको मैं A to Z सारी चीज़ें दिखाऊंगा कि क्या चीज़ फिट होती है क्या चीज़ नहीं। तो हम डायरेक्ट मिलते हैं एग्जॉस्ट लगाने में। लॉन्डो काम शुरू हो चुका है, वो पड़े अपने गाड़ी का मफलर ठीक हो रहा है। अभी इसी के साथ जैसे ये फिट होगा तब पता चलेगा आपको कैसा क्या होने वाला है करके ना, लाइक कितना वो होने वाला है। ये एग्जॉस्ट फिट करने वाला है गाड़ी में, सारी एक्सेसरीज DB किलर, यस याद आ गया था, DB किलर इसका ये रहा। बाकी देखते कैसी साउंड करती है गाड़ी। तो स्टे ट्यून्ड। एग्जॉस्ट फूलने लग रहा है। इसका मेन स्क्रू यहाँ पर होता है, अगर तुम्हें देखो एक ही स्क्रू यहाँ पर, देन एक स्क्रू यहाँ नीचे होता है इधर पे, और दो स्क्रू सेम उधर की साइड पे होते हैं। तो एज इधर से खुलेगा और यहाँ बीच बकल से लूज होके निकल जाएगा। तो उसके बाद मेन साइलेंसर लगेगा जो वो रखा है हमारा। और ये हमारे डॉन सर, हाय बोल दो सर व्लॉग पे। ओह माय गॉड, अब तो व्लॉग हिट है। नहीं है बस कीज लग रहे हैं उसमें मेन मेन। लाइक दिस, और ये उसका बैंड पाइप की पूरी सीरीज। यहाँ से इसको भाई टाइट करेंगे और देन नीचे से भी पूरा वो टाइट होगा, तब जाके परफेक्ट फिट होगा। नहीं भाई इधर से फिट कर दें अंदर से। और अब यहाँ से ये परफेक्ट जैसी फिट बैठेगा, इसे यहाँ पर स्क्रू कर देंगे, देन गाड़ी परफेक्ट हो जाएगी हमारी। और फिर मैं आपको सुनाऊंगा इसकी साउंड। तो बस अब इसको फिट करते हैं, देन आपको साउंड सुनाते हैं डायरेक्ट। दो एग्जॉस्ट हो चुका है हमारा फिट। अब चेक करते हैं इसकी साउंड कैसी आ रही है। मज़ा आ गया। चलो रोड रिएक्शन की बारी। चलो नाम जी। लॉन्डो जितना इजी सोचा था उतना इजी भी एग्जॉस्ट फिट हुआ नहीं, क्योंकि जो इसका मेन बेंड पाइप था वो फिट नहीं हो रहा था, जो इसका जहाँ से वो निकला था मफलर। तो वहाँ पर मेनली हमने क्या करा कि जो एग्जॉस्ट पाइप के साथ मफलर था, मफलर के ऊपर का कुछ पार्ट हमें ग्राइंडर से कट करना पड़ा, जिसको हमने डायरेक्ट मफलर से निकाल के बेंड पाइप में वेल्ड करवाया। देन उसमें फिनिशिंग करके फिर जाके वो फिट हुआ उसमें। वो चीज़ मैं तुम्हें इसलिए नहीं दिखा पाया क्योंकि उसके लिए वो लोग भैया लोग उसे अलग से ले गए थे बेंड पाइप को। देन उसके बाद उनने वो फिट करा, फिर उसके बाद हमने उसे सेटअप करा। देन टोटली बहुत टाइम लगा इस चीज़ में। तो मैं तो यही बोलूँगा, अगर तुम बेंड पाइप ले रहे हो तो पहले चेक कर लेना। सो मेनली मैं यही बोलूँगा कि जो भी आप बेंड पाइप ले रहे हो एक बार उसे चेक कर लेना कि वो फिट हो रहा है नहीं हो रहा है। एक्चुअली क्या हो रहा है कि वो फिट नहीं हो रहा है, उसके बाद आपको ग्राइंडर और कटिंग ये सब करनी पड़ रही है।
सो एक बार आप चेक कर लेना कि वो बेंड पाइप आपके उसमें फिट हो रहा है नहीं हो रहा है, देन आप परचेज़ कर लेना, क्योंकि बहुत लंबा प्रोसीजर हो जाएगा अगर बेंड पाइप फिट नहीं होगा तो। सो दैट्स इट फॉर टुडेज़ वीडियो। लाइक शेयर सब्सक्राइब एंड कमेंट। बाय।